तो मैं सारा दूध पी जाऊंगी, सेहत बनाऊंगी। हाँ, गिलास तो मैं लेके नहीं आई, अभी पहले गिलास लेके आती हूँ फिर तुझे पीऊंगी। अरे मेरा दूध किसने पिया? मेरा दूध तूने पिया? आखिरी बार पूछ रही हूँ, बता दे ढंग से, तूने पिया मेरा दूध? अभी हाल लगता तांगे तांगे जैसा करना पड़ेगा, तुझे मजा। अब कर ये